नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट आप ढूंढ के परेशान हो चुके होंगे, मगर आपको परेशान होने की कोई बात नहीं है दोस्तों। आज दोस्तों आपके लिए मैं एक वीडियो लाया हूँ ये नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट के बारे में, जो आपको फ्री में नो पेड एंड नो कॉपीराइट आपको मिलेगा। दोस्तों अगर आप गूगल में सर्च करते हैं नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट तो दोस्तों आपको मिलता है कि उसमें कभी कॉपीराइट आ जाता है या फिर आपको पेड वाला मिलता है। कोई अगर वीडियो बनाता है तो उसमें पेड वाला बनाता है या नो कॉपीराइट बनाता है तो उसका वीडियो पे कॉपीराइट ही आ जाता है। तो दोस्तों पहले मैं आपको उसको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि कॉपीराइट आता है या नहीं। दोस्तों मैं अपना वीडियो पे कुछ इफेक्ट को यूज़ करके देखूंगा नो कॉपीराइट वाला तो आता है या नहीं। अगर नहीं आया दोस्तों तो आपको मैं इसी तरह का 100+ फनी साउंड इफेक्ट बताने वाला हूँ आपको कहाँ से लेना है। मैं आपको लिए एक पैक बना के रखा हूँ जिसमें से आपको कुछ यहाँ पे स्क्रीन पे पहले सुना देता हूँ, उसके बाद आपको कहाँ से लेना है ये बताने वाला हूँ। पहले उसको सुन लीजिए। इस प्रकार के फनी साउंड इफेक्ट सुनने के बाद अब लास्ट में आता है कि इसे लेना कहाँ से फ्री में। दोस्तों उससे पहले आप सोचेंगे कि ये लाइक एंड सब्सक्राइब करने के लिए क्यों नहीं बोल रहा है। तो मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ दोस्तों, अगर मैं सही इन्फॉर्मेशन आप लोग को दिया हूँ तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब करना, अगर मैं गलत दिया हूँ तो दोस्तों आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब मत करना। बहुत हो गया ये सब। दोस्तों लास्ट में आता है कि इसे लेना आपको एक लिंक देखेगा ड्राइव में एक पैक बना हुआ दोस्तों, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर मुझे रिक्वेस्ट भेजोगे तो मैं इसे आपको भेज दूंगा, आप इसे बारे बारे से यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप कि यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।